ओ नो, स्वराज ट्रैक्टर। वाव, ये देखो, ये तो स्वराज ट्रैक्टर है। और ये क्या, वाव, ये देखो, बेबी, पीछे तो बेबी बैठा हुआ है। ओ नो, ये देखो, ओ माय गॉड, ट्रैक्टर तो फंस गया हुआ है। ये तो मिट्टी के अंदर दब गया हुआ है। ओ नो, ये देखो, इसके पहिए तो नहीं दिख रहे हैं। इसके भी पहिए नहीं दिख रहे हैं। और ये क्या, वाव, बेबी, ओ नो, तुम्हारे ऊपर तो बहुत सारा कीचड़ लगा हुआ है। ये क्या, तुम लोग कहाँ से आ रहे हो और तुम लोग इतने सारे कीचड़ कैसे लगा लिए? ओ नो, ओ नो, देखो, और पीछे देखो, वाव, ये देखो, ये जंगल वाले ट्रक, और यहाँ भी जंगल वाले ट्रक। वाव, ओ नो, तुम अब निकलोगे कैसे? तुम्हें तो अब हेल्प करनी पड़ेगी। ओहो, चलो जेसीबी को बुलाते हैं। वाव, ये देखो जेसीबी, वाव, जेसीबी आ जाओ और हेल्प करो, मदद करो। वाह, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, बहुत अच्छे, आ जाओ। और ये देखो, ट्रैक्टर फंस गया हुआ है। इसे निकालो जेसीबी, इस ट्रैक्टर को तुम बाहर निकालो, कीचड़ से बाहर निकालो इसे। चलो निकालो, रेडी करो। वाह, चलो हम इसकी मदद करते हैं। इस रस्सी को इसमें बांध देते हैं। वाह, चलो बांध देते हैं, बहुत अच्छे। वाह, रस्सी तो ज्वाइंट हो गया। ये देखो, रस्सी ज्वाइंट हो गया। वाह, अब हम इसे निकालेंगे, कीचड़ से, मिट्टी से बाहर निकालेंगे। वाह, और बेबी को नहलाएंगे भी। देखो, बेबी को बहुत कीचड़ लगा हुआ है। इस गाड़ी को भी नहलाएंगे। चलो हेल्प करो, जैसी भी शुरू करो, तुम अब शुरू करो, करो करो, शुरू करो। वाह, करो, ओहो, करो करो करो, वो निकालो निकालो, इसे निकालो। वाह, चलो इसकी हेल्प करो, मदद करो, मदद करो, मदद करो। वाह, चलो हो गया, हो गया, हो गया। चलो हेल्प करो, हेल्प करो, हेल्प करो, हेल्प करो, हेल्प करो। वाह, हो गया, हो गया, हो गया। चलो और थोड़ा थोड़ा। वाह, निकल जाएगा, निकल जाएगा, अब निकल जाएगा, निकल जाएगा, निकल जाएगा। वाह, निकालते रहो, निकालते रहो, निकालते रहो। वाह, हो जाएगा, हो जाएगा। चलो इसे निकालो, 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 जैसी भी निकालो। वाह, चलो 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 चलो, एक बार और, एक बार और। वाह, मेहनत करो। देखो देखो, निकल गया, निकल गया, निकल गया। वाह, ये देखो, वाह, जेसीबी तो निकाल दिया। ये देखो जेसीबी, थैंक यू जेसीबी, थैंक यू। ट्रैक्टर को, स्वराज ट्रैक्टर को निकालने के लिए और हमारे बेबी को बचाने के लिए थैंक यू। ये देखो, ट्रैक्टर तो निकल गया। वाह, और इसे अब नहलाने के लिए ले चलेंगे, इसे पानी में ले चलेंगे, सारे गाड़ी को धोने के लिए। वाह, चलो अब रस्सी को खोल देते हैं हम। चलो चलो, अब खोल देते हैं। वाह, ये देखो, रस्सी तो खुल गया। वाह, चलो जेसीबी तुम जाओ, अब तुम्हारा काम हो गया। थैंक यू जेसीबी, जाए, थैंक यू। वाह, चलो ट्रैक्टर तुम अब चलो, धोने के लिए तुझे ले चलते हैं। चलो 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 चलो। ओ नो, ये क्या, ओ नो, ओ नो, देखो, वाह, ये क्या, कार, छोटा छोटा कार। वाह, ये देखो, सीएनजी ऑटो। नो नो, वाह, इतने सारे लोग पहले से आए हुए हैं अपने कीचड़ को धोने के लिए। वाह, ये देखो, नदी, तालाब, ये देखो कितना प्यारा तालाब है। वाह, और इतने सारे गाड़ियों में कीचड़ लगा हुआ है। और साथ में हम इस ट्रैक्टर को भी, स्वराज ट्रैक्टर को भी धोएंगे और साथ में बेबी को भी धोएंगे। चलो हम धोते हैं, चलो शुरू करते हैं। वाह, ये देखो बस, चलो पहले हम बस को धोते हैं। वाह, ये देखो, बस तो पानी में गिर गया। बहुत अच्छे, चलो बस को धोना पड़ेगा, धोना पड़ेगा, धोना पड़ेगा, बस को धोना पड़ेगा। वाह, देखो बस तो धुल गया। ओहो, कितना प्यारा। यहाँ रख देते हैं हेलीकॉप्टर के पास। चलो सीएनजी ऑटो, अब तुम्हें धोने की बारी आ गई। चलो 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 चलो। वाह, ये देखो, सीएनजी ऑटो को भी हमने इसमें गिरा दिया। ओह वाह, देखो, सीएनजी ऑटो नया हो गया। वाह, देखो कितना सीएनजी ऑटो नया हो गया। चलो इसे भी यहाँ रख देते हैं। वाह, और सारे लोगों को देखते हैं। चलो, यहाँ कार है। वाह, चलो कार, चलो चलो चलो, तुम भी चलो। वाह, और एक और कार भी है। चलो पहले इसे भी ले लेते हैं। चलो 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 चलो, तुम भी चलो। वाह, ओ नो, कार कहाँ गया? कार तो डूब गया पानी में। ओहो, ये देखो, वाह, चलो कार को धोते हैं। बहुत अच्छे, ये देखो, वाह, ओ माय गॉड, देखो कार तो कितना नया कार है। वाह, कितना चमक रहा है। चलो कार को हम इसके ऊपर रख देते हैं, बस के ऊपर, ताकि इसके ऊपर मिट्टी ना लगे। और यहाँ भी एक कार है, चलो इसे भी निकाल देते हैं। वाह, ये देखो, ओला की कार। चलो इसे भी ऊपर रख देते हैं ताकि इसमें मिट्टी नहीं लगेगा। वाह, अब बारी आई हमारे स्वराज ट्रैक्टर की। स्वराज ट्रैक्टर को धोएंगे और साथ में बेबी को भी धोएंगे। चलो ट्रैक्टर, चलो बेबी के लेकर चलो, तुम चलो चलो, चलते रहो, चलते रहो, चलते रहो। वाह, चलो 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 चलो, बेबी को धोने के लिए, चलो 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 चलो। वाह, ये देखो,
बेबी तो इसमें आ गया। ओहो देखो, वाह ये क्या ट्रैक्टर। चलो इसको धोते हैं। ओ नो, ये देखो, वाह। चलो इसे सफाई करते हैं अच्छे से। ये देखो पानी से सफाई कर रहे हैं। वाह, सारे कीचड़ तो हट रहे हैं। बहुत अच्छे। ये देखो, वाह, ये देखो कितना सारा कीचड़ लगा हुआ है। ये देखो, वाह। चलो इसको अच्छे से सफाई कर देते हैं। वाह, ये देखो कीचड़ तो सारा हट गया। ओहो, वाह। चलो हम इस ट्रैक्टर को बाहर निकाल देते हैं। वाह, ये देखो। ओहो, चलो इस ट्रैक्टर, बड़ी वाले ट्रैक्टर को हम यहाँ रख देते हैं नीचे। बहुत प्यारा लग रहा है। और चलो बेबी को भी इस पानी से निकाल देते हैं। ये देखो, हमने बेबी को भी अच्छे से साफ कर दिया। चलो बेबी, अब तुम यहाँ बैठ जाओ। वाह।